बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं आपकी खिदमत में हकीम फजल रहमान पराचा हाजिर हूँ। मैं आज मौसम के मुताबिक आपको एक वीडियो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। आजकल वबाई मर्ज़ पैदा हुई है, सर्दी का मौसम है। हर बंदा नाक को पकड़ के चार रहा है कि किसी ने नाक के ऊपर टिश्यू रखा हुआ है तो किसी ने रुमाल रखा हुआ है। तो कहीं इधर से छींकों की आवाज़ आ रही, कोई कहीं इधर से छींकों की आवाज़ आ रही है। तो मैं आपको एक दो चीज़ों बता देता हूँ। अल्लाह ताला आपको शिफ़ा अता फ़रमाए। आपने बड़ी एहतियात के साथ वो इस्तेमाल करनी है। ये बेज़र चीज़ है। इसकी मिक़दार आप ज़्यादा भी ले लें तब भी नुकसान नहीं है। बाज़ दवाई ऐसी होती है वो ज़्यादा लेने से नुकसान होता है। इसका तरीक़ाकार मैं बताता हूँ। आपने लेना है सोमा कल्पा। इसको सोम कल्पा भी कहते हैं। ये आपने किसी अच्छे से पंसार से ले लें। ये छोटी-छोटी टहनियाँ होती है, नॉर्मल बारीक सी होती है। इसका हल्का-हल्का ग्रीन और येलो कलर की होती है। या आप पंसार से लेके उधर ही पिसवा लें। पिसवा के आप बारीक छाननी से इसको छान लें। तो उसके नीचे से जो निकलेगी ना उसका जो पाउडर, उसको आपने इस्तेमाल करना है। आपने पाउडर को इस्तेमाल करना है। आपने आधा चम्मच छोटा सुबह, दोपहर, शाम। ये आप खाली पेट भी ले सकते हैं, खाने के बाद भी ले सकते हैं। नीम गर्म पानी के साथ सुबह, दोपहर, शाम आधा-आधा चम्मच लें। इंशाअल्लाह ताला आपकी छींकों का मसला बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ये मैंने आपको बहुत हल्की सी दवाई बताई है, सस्ती दवाई बताई है, मगर इसका फ़ायदा जो है आप हैरान हो जाएंगे जब आप इसको इस्तेमाल करके, इसका कितना फ़ायदा हुआ है। और इसके साथ सबसे बड़ी चीज़ जो है वो परहेज़ है। परहेज़ आपने क्या करना है, आपने चिकनाई का परहेज़ करना है। पराठा नहीं खाना। पराठा वैसे भी बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। और ऑयली चीज़ों का इस्तेमाल कम करें। सालन में जो आपने चिकनाई को उतार के इस्तेमाल करें। नींबू का इस्तेमाल आपने नहीं करना। उसके अलावा चावल का कम इस्तेमाल करें। ठंडा पानी ना पिए, हल्का सा गर्म करके पिए। पानी की मिकदार ज़्यादा बढ़ा दें। और एक और आपने छोटा सा अमल करना है। आपने नीम गर्म पानी लेकर रात को सोने से पहले उसमें आधा चम्मच नमक का डाल लें। नमक को उस पानी में सही तरह मिक्स कर लें। नमक को पानी में, ये सफ़ेद नमक लेना है, काला नमक नहीं लेना। उसको मिक्स करके आप रख लें। और रात को आप सोने से पहले उसको जिस तरह वुज़ू में ऐसे नाक में पानी चढ़ाते हैं, इस तरह चढ़ा के और उँगली के साथ जो हड्डी है आपकी ये नोज़ की, नाक की, यहाँ तक वो पानी जाए। दोनों तरफ से 3-3 दफ़ा कम से कम करें। और जब आप वुज़ू भी करते हैं ना, जो एलर्जी का मरीज़ है, अल्लाह ताला ने शिफा रखी है हर अमल में, हर नेक अमल में। आपने जिनकी नाक की हड्डी बड़ी होती है, अगर आप उस दौरान जब वुज़ू कर रहे होते हैं तो आपने उँगली को, ठीक है ना, आपने उँगली को सही तरह, आपने वो कच्ची हड्डी जो नरम हड्डी होती है, यहाँ तक आपने पानी को लेके आना है। ये तार हो जाए, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला के फज़ल व करम से आपकी जो अगर टेढ़ी हड्डी है ये भी ठीक हो जाएगी। एलर्जी का मसला है, ये वदूदें आपकी बढ़ गई है, अल्लाह के फज़ल व करम से ये भी ठीक हो जाएगी। मेरी अगली वीडियो का इंतज़ार कीजिएगा। आपका भाई हकीम फज़ल रहमान कराचा। अस्सलाम वालेकुम।